HP विक्टर्स काफी कंसर्न है मार्केट में, लैपटॉप परफॉर्मेंस वाइज बहुत अच्छा है, लेकिन वॉबलिंग का इशू है। बहुत लोग बोलते हैं यार इस पे वॉबलिंग है, इसको यूज नहीं करना है, खरीदने का मतलब नहीं है। भाई थोड़ा बहुत वॉबलिंग 60,000 रुपए के लैपटॉप में मिल रहा है, लेकिन परफॉर्मेंस आपको कितना ला कर दे रहा है। i5 12 जनरेशन के हिसाब से आपको 1650 में आपको एक अच्छा खासा एडिटिंग, कंप्लीट गेमिंग आपको इसमें देखने को मिल जाती है। और इसका फुल वीडियो तो मैं आने वाला हूं, पहले भी डाल चुका हूं, तो आप मेरे को सब्सक्राइब करके देख सकते हो।